तो मेरी गाड़ी का भी साउंड आपको एक बार मैं सुना देता हूँ कि इसमें वाइब्रेशन की साउंड कितनी कम आती है। बिल्कुल नहीं के बराबर आपको साउंड देखने को मिलेगी, जबकि मेरी गाड़ी में लगा हुआ है एग्जॉस्ट एक्रापोविक का। फिर भी सिर्फ आपको साउंड देखने को मिलेगी मेरे एग्जॉस्ट की, उतनी ज़्यादा कुछ वाइब्रेशन की साउंड नहीं आती है अगर आप ये वाले टिप्स यूज़ करते हैं जो कि मैं आगे बताने वाला हूँ। सो यही सारी टिप्स का यूज़ करके मैंने भी अपनी गाड़ी में वाइब्रेशन को रिड्यूस किया है। सो आप रेव करके भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि आपको वाइब्रेशन की साउंड नहीं देखने को मिलेगी। पैनल्स के पास से भी आप सुन सकते हैं, कोई भी वाइब्रेशन की साउंड आपको नहीं आएगी इसमें।